कौन से पक्षी का अंडा सबसे महंगा होता है? ऑप्शन ए बत्तख, ऑप्शन बी शुतुरमुर्ग, ऑप्शन सी तोता। अगर आपको सही उत्तर पता है तो कृपया कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। आपका समय शुरू होता है अब। सही उत्तर है ऑप्शन बी शुतुरमुर्ग यानी ऑस्ट्रिच। शुतुरमुर्ग के अंडे दुर्लभ हैं क्योंकि ये साल में मुर्गियों जितने अंडे नहीं देती। एक अंडा बहुत बड़ा होता है, लगभग 24 मुर्गियों के अंडों के बराबर। इनका कम इस्तेमाल और खास देखभाल की जरूरत इन्हें महंगा बना देती है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।